एक्टर्स मुझे इतने अच्छे मिले जो ना मुझे तंग करते थे, टाइम पे आते थे, और एक दूसरे के साथ एक्टरों का तालमेल भी बहुत अच्छा रहा। रोली रायन जो हीरोइन है इस फिल्म की, उसने नताशा कपूर का रोल किया है, उसने बहुत मेहनत की, बहुत वर्कशॉप्स किए हम लोगों ने, डांस रिहर्सल्स किया, और रोली ने बहुत मेहनत की, वो पूरे किरदार में उतर गई थी। और जो ब्यूटी इस फिल्म की ब्यूटी ये है कि दो कैरेक्टर्स बहुत प्रोमिनेंट हैं, एक यश और एक नताशा। तो मेरा कैरेक्टर और हीरोइन का कैरेक्टर बहुत इम्पॉर्टेंट है, इनमें बहुत ज़्यादा इंटरप्ले है, उतार चढ़ाव है, टर्न एंड ट्विस्ट हैं। तो ये दोनों को, ये पिलर्स हैं इस कहानी के, इस फिल्म के। तो बहुत अच्छा किया है रोली ने, बहुत मेहनत की, आई एम वेरी हैप्पी विद हर। आई थिंक शी विल गो फार अहेड इन लाइफ एज एन एक्टर, एंड शी इज़ वेरी कोऑपरेटिव, शी इज़ वेरी नाइस, शी इज़ वेरी सीरियस विथ हर वर्क। मतलब कुछ हंसी मजाक नहीं होती सेट पे, सिर्फ काम होता है, फोकस रहता है। तो आई लाइक दैट अबाउट, आई लाइक हर डेडिकेशन टूवर्ड्स द वर्क। ऑल्दो शी इज़ अ न्यू गर्ल, न्यू आर्टिस्ट, उसका डेडिकेशन बहुत अच्छा था। क्योंकि मैंने उसको जब वो आई पहली बार, और जब उसका ऑडिशन लिया गया, फिर उसको हमारी क्रिएटिव डायरेक्टर मरियम ने उनको सेलेक्ट किया, उसके पीछे भी एक कहानी है कि कैसे उनको सेलेक्ट किया गया। So I was just sitting in my house, and my manager DKG, he gave me a call, and he's like, they're auditioning for a film, you know, and they're looking out for a new girl. Faisal is acting and directing in it. So do you want to go for the audition? And I was like, obviously I want to go for the audition. And he sent me this this half a page script, and I looked at it for a second, and I was like, no, you know what? I'm going to memorize this entire thing. And I memorized it, and the next day I walked to the place, and I was very confident about the fact that I have memorized the script and I know everything. I went there in the room, and there was already another girl sitting for waiting for her turn to come. And I sat down. After about like 5 minutes, the door opens and in pops in Faisal, you know, and he's like, hi. I was a bit taken aback. I was like starstruck. I was like, oh, okay, hi, and you know, and then that's it. And he's like, so are you all prepared? And I was like, yeah, you're pretty much. And then he left after that. And I think that's when things got a bit too real for me, because I was just like, all right, you know, I'm here. I need to give it my best. So Mariam, our casting director, she came and she's like, hi girls, do you all want coffee? And obviously I did not want anything. I just wanted to go give my audition and be done with it. So I was like, no, I'm okay, thank you. And she's like, so if any one of you are ready, you all can, you know, come for your audition. So I looked at the other girl who was sitting, and I asked her if she wants to go. And she kind of gestured and she said, why don't you go ahead for the audition? And I was like, all right, because, you know, as I said, I was very, very confident when the time came for me to go. I walked into the room. There was Faisal sitting, there was the camera guy, and then there was Mariam. And all three of them were just like saying hi to me. And I think all my confidence kind of just went down the drain at that point of time. Everything became a bit too real. Everything became a bit too scary. But Faisal and Mariam, they made me very comfortable. They first just spoke to me and they told me that, you know, this is the scene where you have to be tied up. So are you comfortable sitting in the chair? And when they were tying with a rope, they asked me, are you good? Are you comfortable? So I automatically felt a bit, you know, calmer. So I gave the first shot. All the lines in my head, which I knew so well, right? I was so confident with it, kind of just went mumble jumble, and I don't know what I even said at that point of time. Then I kind of had to redo it again because we were having some hair issues and my hair was kind of falling on my face, and we redid the shot, and I think even I was very happy with what I kind of performed and the kind of audition that I gave. I think you kind of come to know, right? Like when you give a good audition. So that's what it was for me. And we spoke after the audition for at least, I think, an hour. They asked me about my dates. They, in fact, Mariam turned out to be my neighbor, my building neighbor. So she's like, oh, even I stay there and I stay in the building next to yours and everything. So I was like, wow, this is meant to be. And
We spoke about dates. We spoke about how they are looking and the kind of girl they have been looking for, and they have kind of auditioned over 200 girls. And so I was feeling pretty good at that point of time. I thought I got it in the bag. And I went back home and I told my mom about it. And my mom knew Tahir ji, Faisal's dad, early on. So she was like, you know, I think this is a good thing. This just might work out for you and everything. I said, yeah. And a few days went by. A week went by. I spoke to my manager and I was like, so what's happening? Because I knew that they wanted to sign a girl pretty soon. So I was like, so what's happening? Like, why is it taking so long? So he's like, yeah, chal raha hai, and all of that stuff. So I kind of went like, all right. Then I was obviously a bit disappointed because, for somebody at that point of time, because they had auditioned so many girls and then they spoke to me for 1 hour, I kind of thought it's the done deal for me. But then when a week went by, 10 days went by, it didn't happen. I put the instance out of my head and I moved on with my life at that point of time. One fine day, I think this is about 15 days after I had auditioned, I had already forgotten quite a bit about it. Like, I had forgotten Mariam's name at that point of time. Somebody comes knocking on my door and I open the door and there's a servant standing there, a maid standing there, and she's like, Mariam madam ko aapka number chahiye. And you know, I'm also into designing. So I thought it must be one of those aunties asking for my number, you know, because they want to get some kind of kurti or something made. And I was like, Mariam madam, and I'm thinking in my head, and it didn't click me. So I was like, okay, aap unka number mujhe de dijiye, main unhe call kar deti hu. So I went in my room and I called up Mariam and I'm like, hi. And she's like, Roli, hi, you know, we've been trying to get in touch with you and everything. And I was like, okay, hi, who is this? And she's like, you remember you came for the audition to Faisal's? And I was gobsmacked. I was like, oh my God, yes, hi Mariam, I'm so sorry. You know, that I completely forgot about, I forgot about that instance and everything. And she's like, listen, we've been wanting to get in touch with you since so long. And your manager, he is always on some sort of a moon brat or something. And I thought back and I was laughing in my head because my manager DKG, he does tend to do a lot of puja and he does tend to like go on moon brat and he has these timings that he talks. So I was like, yeah, no, I completely understand. And of course, inside though, like, you know, I was like fully butterflies are happening and everything is happening because obviously if somebody is sending their maid to my house to ask for my number because they didn't have it, I was like, okay, this is it. I think this is going to be like a good positive experience for me from that time on. And the next day I went to their place and I signed the film and I was so happy, so ecstatic. Because it is, I think, every newcomer's dream that a debut film that she or he gets is on such a great level. It's with such great people. It's with such great co-stars and director. Like, I don't think I could have asked for a better debut. तो फिर रोली को सेलेक्ट किया गया और फिर रोली आई तो मैंने उसको स्क्रिप्ट दिया जब वो साइन हो गई तो उसका मैंने उसको स्क्रिप्ट भी दिया मैंने बोला ये पूरी तुमको स्क्रिप्ट मगअप करनी पड़ेगी When I was first told at signing of the film, I was given the script and I was told that you have to learn this entire script. And I was like, is that really possible? Can I really learn the entire script? And I thought they were just joking, you know. But then Faisal and Mariam were like, no, you will do it and we'll make sure that you will do it. And that's exactly what happened. Hamare workshop kuch 10 baje shuru hote the aur 8 baje tak chalte the. Faisal was there from the start to the finish, making sure ki you understand the character, you understand the scene that is happening, because which was very important to him. He knew exactly what I should be doing. And I realized that whatever his vision was, whatever his concept was, it was just so perfect, because when you see the film, you realize that it is just the way it should be. And it's all thanks to those workshops, those meetings that we used to have. We used to, in fact, enact every scene. When we reached the set,
I didn't even feel like I was acting. I thought ये बस this is my natural way of living और मैं ऐसी ही बोलती रहती थी and it just used to get captured and we had such a great time working on the film. All thanks to those workshops that we used to have, which is the baby of Faisal and Maryam is what I would say. Because we are going to shoot at one go, there are not many schedules. तो रोली ने पूरी मेहनत की पूरी स्क्रिप्ट बाहर करके आई हो और जो टाइम दिया था उसमें ही बाहर करके आई. फिर वर्कशॉप से हमने टेरेस पे वर्कशॉप की है मेरे बिल्डिंग के टेरेस पे. मैंने पूरा सेट का जो लेआउट है वो समझ लिया था आर्ट डायरेक्टर से और कैमरामैन से. तो पूरा वो मैंने सजाया, एक एक चीज़ जमाई कि टेबल कहाँ है और किचन कहाँ है, और क्योंकि वो पूरा फैक्ट्री को वो एक घर की तरह कन्वर्ट कर देता है कैरेक्टर. तो वो सब भी फिर वर्कशॉप्स हमने प्रॉपर्टीज़ के साथ की वर्कशॉप्स, तो बहुत फ़र्क पड़ा. और फिर शूटिंग में इतनी आसानी हो गई कि रोली न्यू व्हाट शी वाज गोइंग टू डिलीवर. उसको पता था कि वो क्या शॉट देगी, मुझे पता था कि वो क्या शॉट देने वाली है. तो रोली के तरफ से भी मेरा ध्यान, मतलब एक चिंता हट गई कि हाँ ये कर पाएगी, बहुत अच्छा करेगी, ये मेरे दिल में आ गई थी ये बात. और रोली ने बहुत अच्छा किया है. I went to Thailand for my mom's birthday. This is after learning everything in the workshop. I went to Thailand for my mom's birthday. I took my script with me because I didn't want to let go of that momentum that we had. I didn't want to forget any line. And every time I remember, I would tell my mom before we leave the hotel room, I said, okay, now you please take up my work. Let me give you all my dialogues. And then I was done and I was clear in my head. And that's how we... You know, that's how I did it. जो टॉमी का रोल है वो कोई और एक्टर करने वाला था, तो फिर राजकुमार करुंजिया, वो एक्टर की डेट की प्रॉब्लम हो गई और उसको कोई और, क्योंकि हमारा प्रोजेक्ट थोड़ा आगे शिफ्ट हो रहा था तो डेट्स नहीं मिल पाई, हमको मिल नहीं पाई उसकी डेट्स और मैच नहीं हो रही थी डेट्स हमारे शेड्यूल के हिसाब से. तो फिर हमने 2:30 बजे रात को, मैंने मुझे ध्यान आया कि नहीं, राजकुमार करुंजिया ये रोल बहुत अच्छा करेगा. और वो मेरा थिएटर के साथ भी मेरे साथ रह चुका था, काम कर चुका था. अगर मैं अपने किरदार की बात करता हूँ, रोल की बात करता हूँ कि इस फिल्म में मुझे ये रोल कैसे मिला, तो भाई ऐसे मिला कि मतलब बड़ा अजीबोगरीब सिचुएशन था. मतलब रात के 2:30 बजे मुझे कॉल आता है फैजल खान साहब का कि भाई कैसे हो, क्या हो. हालांकि मैं इनको जानता बहुत पहले से था, लेकिन काफ़ी अंतराल के बाद मुझे फ़ोन आता है. अचानक ही उनका फ़ोन आना, मतलब मैं सोचा आधी रात को फ़ोन, क्या बात है. मुझे कोई इल्म नहीं था क्या है क्या नहीं, फिल्म है कुछ पता नहीं था. बहरहाल फ़ोन आता है आधी रात को, लगभग 2:30 बजे थे रात के. लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा उनका, जब ट्रू कॉल आईडी में नंबर फ्लैश हुआ तो मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि मैंने कहा जैसे कि बहुत अंतराल के बाद फ़ोन आया, हमारे संपर्क नहीं थे आपस में, वी वर नॉट इन टच. और जब फ़ोन आया मुझे बहुत अच्छा लगा, और ज़्यादा अच्छा तब लगा जब उन्होंने आगे की बात करना शुरू की. पहले तो औपचारिकता निभाते हैं, जब हम भाई कैसे हो क्या ये सब निभाया, और फिर बोलने लगे कि भाई मैं फिल्म कर रहा हूँ और तुम्हें करना है ये रोल. मैं बोला आदेश कीजिए यार आप, बिल्कुल मेरे पास, मतलब चाहे जो भी काम मेरे हाथ में तब था, मैं बोला वो सब दरकिनार साइड में, आपके लिए मैं हमेशा 24/7 अवेलेबल हूँ. क्योंकि वो शख्सियत अपने आप में फैजल भाई इतने अच्छे इंसान हैं, इतने नेक दिल इंसान हैं, मतलब बहुत अच्छे इंसान हैं, मतलब जितनी तारीफ करो उतनी कम है. मैं दूसरे दिन दोपहर 2:30 बजे मुझे बुलाया कि आ जाओ ऑफिस, और मैं जाता हूँ और पाता हूँ कि एज अ डायरेक्टर एक्टर मुझे उन्होंने निर्देशन दिया. जब मेरे किरदार की बात होती हुई तो मेरा रोल उसमें टॉमी है, मेरे कैरेक्टर का नाम टॉमी. तो टॉमी जो है वो कुत्ते को हम कहते हैं, कुत्ते का निकनेम होता है टॉमी. तो जाहिर सी बात है मेरा उससे मिलता जुलता कुछ था. तो मैंने अपना वाक्य सुनाया, मेरे कंपाउंड में सच में टॉमी नाम का कुत्ता है और उससे मेरा रबता है एक तरीके से, और मैं बहुत उससे कनेक्ट करता हूँ और इमोशनल लेवल पर काफ़ी मैं समझता हूँ, वो मुझे समझता है. तो टॉमी का जो यहाँ मेरे
बिल्डिंग के कंपाउंड का जो टॉमी है और जो उनके किरदार टॉमी है और मुझे टॉमी मिल रहा है, तो ये तीन टॉमी जब एक साथ मिल जाएंगे तो स्क्रीन में आई एम श्योर कुछ अलग होगा, अद्भुत होगा, इनक्रेडिबल होगा और वही आपको देखने को मिलेगा, ये मेरी शत प्रतिशत गारंटी है। खैर जैसे उन्होंने सुनाया और मैंने अपना भी था सुनाया टॉमी के साथ कनेक्शन, और उनको भी लगा कि भाई इससे बेहतर और कुछ नहीं हो सकता है, और फिर मुझे लॉक किया गया। और सबसे अच्छी बात, मुझे तुरंत ही मैंने एग्रीमेंट साइन किया, तुरंत मुझे पैसे मिल गए। और अब बात करता हूँ रोली, रोली जो इसकी हीरोइन थी वो मतलब वो भी अपने आप में मतलब इतनी कर्मठ हीरोइन मैंने आज तक नहीं देखा, मतलब इतनी मेहनती कि मतलब अपने सीन में पूरा अपने आप को डुबो देना, और वो भी बड़े शिद्दत से और इबादत से अपने काम को अंजाम देती थी, उसका उसका उसके लिए उसका काम होता था। तो ये भी अपने आप में बहुत मतलब उन्होंने इसका भी श्रेय मैं फैज़ल भाई को देना चाहूँगा, क्योंकि उन्होंने कास्टिंग बहुत अच्छी की है। और अंग्रेज़ी में जैसे कहावत है कि कास्टिंग वंस द कास्टिंग डन एक्यूरेट कास्टिंग हाफ द बैटल इज वन, तो उन्होंने बहुत एक्यूरेट कास्टिंग की थी। तो इसलिए उसका फलसफा ये हुआ कि वो जो उसका जो फ्रूट्स है वो आई एम श्योर इतना अच्छा लगेगा लोगों को, इतना भाएगा कि मतलब लोग प्राउड फील करेंगे कि एक बड़े अरसों बाद एक अच्छी फिल्म देखने को मिल रही है। और उन्होंने किरदार को इतनी बारीकी से समझाया, हम सब कैरेक्टर को, रोली को, मुझे जो विलन थे, और सभी को इतना अच्छे से समझाया कि हमको मतलब ऐसा कुछ लगा ही नहीं कि हम लोग मतलब कुछ परिश्रम कर रहे हैं, क्योंकि वो इतनी सहजता से हो गया। हुआ क्यों? क्योंकि उन्होंने करवाया इतना अच्छे से, इतने अच्छे से करवाया हमसे। राजकुमार करुणजिया की अपनी एक पहचान है, बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं, बहुत दिल से काम करते हैं और कॉमेडी में तो बहुत ही अच्छे हैं, उनकी टाइमिंग हर चीज़ बहुत अच्छी है। तो उनका और मेरा तालमेल अच्छा जमा, तो वो भी मेरी टीम में आ गया और बहुत अच्छा काम किया। अब बात करते हैं वर्कशॉप की, मतलब इन्होंने प्री और पोस्ट भी बहुत मतलब बहुत प्लानिंग से की गई है। एनीवे तो वर्कशॉप भी बहुत अच्छा रहा, और वर्कशॉप में मतलब हमको क्लोज आने का मौका मिला, जैसे मैं हीरोइन को नहीं जानता था और फैज़ल भाई भी इतने टाइम बाद मुझे मिले, तो उनका ग्रोथ देखने को मिला इतने साल तक, तो जो उन्होंने ग्रोथ किया अपने आप में एज एन एक्टर, एज एन ह्यूमन बीइंग, एज ए डायरेक्टर, तो वो ग्रोथ का मैंने विटनेस किया, तो वो भी देखने को मिला मुझे। तो अच्छा हुआ वर्कशॉप हुआ, कुल मिला के तालमेल एक हमारा बैठा, हम लोग स्क्रिप्ट को बड़ी एकदम बारीकी से समझ पाए, और यही वजह है कि फिर उसमें बहुत कुछ इम्प्रोवाइज करने की संभावनाएं बढ़ जाती है और कुछ नयापन करने की संभावनाएं बढ़ जाती है वर्कशॉप के चलते। तो ये हो गया हमारा वर्कशॉप में। रिबू जो टीवी एक्टर हैं, रिबू मेहरा, उन्होंने इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दी है और उनका भी सिलेक्शन किया गया, उनका ऑडिशन लिया गया घर पे, मेरे घर पे, और फिर हमारी कास्टिंग डायरेक्टर मरियम और मैंने मिलके हमारी टीम ने अप्रूव किया कि हाँ ये अच्छा है, मैंने भी बोला ये अच्छा कर रहा है। तो रिबू का भी सिलेक्शन हो गया, रिबू ने बहुत अच्छा काम किया, इज़ अ वेरी गुड लुकर, इज़ अ वेरी गुड एक्टर। वेल ये मेरे ख्याल से रोल मेरे लिए बना था, क्योंकि आई स्टिल रिमेम्बर मैं दिल्ली के अंदर था और मैं फ्लाइट पे बस चढ़ने वाला था कि मेरे को एक मैंने मूवी करी थी जो कि रिलीज़ नहीं हुई, उसमें मेरे मेकअप जो दादा थे उनका मेरे पास कॉल आया और उन्होंने कहा कि वो फैज़ल सर के साथ जुड़े हुए हैं और एक बहुत अच्छी मूवी बना रहे हैं वो, तो क्या आप उसमें इंटरेस्टेड हैं? तो मैंने जैसे ही फैज़ल सर का नाम सुना मैंने कहा ऑफकोर्स वाई नॉट। तो उन्होंने मेरी पिक्चर्स फॉरवर्ड करी फैज़ल सर को, और बाई चांस अगर मैंने वो फ़्लाइट पकड़ ली होती, मेरा फ़ोन ऑफ होता, तो शायद मैंने वो रोल नहीं किया होता, क्योंकि तब तक कांटेक्ट नहीं हो पाता। तो फिर मेरे पास अगले दिन फैज़ल सर से मेरी बात हुई और उन्होंने मुझसे कहा कि ही लाइक माई पिक्चर्स, उनको मेरे वर्कलिंग्स, मेरा काम जो मैंने पहले किया हुआ है टेलीविज़न के अंदर, उनको काफ़ी पसंद आया। तो उन्होंने कहा कि क्या हम लोग मिल सकते हैं? तो मैंने कहा बिल्कुल। तो मैं फिर उनके ऑफिस में गया और उन्होंने मुझे बहुत ही स्वीटली, बहुत ही प्यार से वो मुझसे मिले। आई मीन ही इज़ वन ऑफ द मोस्ट नाइसेस्ट एंड द मोस्ट हम्बलेस्ट पर्सन आई हैव एवर मेट। तो उन्होंने मुझे समझाया कि इस टाइप का आपका कैरेक्टर रहेगा और क्या हमें ऑडिशन कर सकते हैं? मैंने कहा ऑफकोर्स सर, वाई नॉट।
तो उसी टाइम उन्होंने मुझे एक स्क्रिप्ट दी, एक सीन था हमारे फिल्म का, तो उन्होंने कहा कि ये थोड़ा सा रोमांटिक काइंड ऑफ सीन है, तो अगर आप करते हैं, मैंने कहा ठीक है। तो आई टुक अबाउट 15-20 मिनट्स, फिर सर ने ऑडिशन करा, और पहला ही जो मैंने ऑडिशन करा था सर को काफ़ी पसंद आया, फिर सर ने मुझसे कहा कि हम इसको एक और करते हैं, और अगर आप कुछ डिफरेंट कर सके तो मैंने आई थिंक जो भी नेचुरली मैं कर सकता था तो मैंने करा, एंड ही रियली रियली लाइक्ड इट, एंड आई वाज क्वाइट हैप्पी दैट आई ऑडिशन एंड ही वाज हैप्पी विद माय ऑडिशन। तो फिर सर ने कहा कि ठीक है हम इसको एक बार स्टडी करते हैं और फिर आपको कॉन्टैक्ट करेंगे। तो यस आई डिड ऑडिशन एंड दिस इज वॉट माई जर्नी वॉज दैट हाउ आई ऑडिशन। Well, the workshop is so wonderful. As I said, sir is so welcoming, sir is so open to your suggestions, and whatever I had an opinion about the character, whatever I could do, so he was quite welcoming, and he was he accepted it. Aur workshop ke hum yahi kar rahe the ki ha ek understanding develop karna, and I think it is very important for actors, for the team to know each other before we start shooting. And that is exactly what happened. I was so comfortable even on audition when we were. I was very happy. Whether I would have got the role or not, it didn't matter to me. What mattered to me was the person that he was, the kind of relationship immediate that we had, the connect that I had with my director. It was phenomenal. So yeah, these workshops did help, and hum logon ne character pe kaam kara, hum logon ne अपनी स्टोरी रीडिंग करी, हम लोग ने अपनी जो भी मेरे सीन्स से उसको हमने इनैक्ट करा, हमने कोशिश करा करने के लिए। सो आई वॉज गिवन लॉट ऑफ टाइम टू प्रिपेयर माई सेल्फ एंड वर्कशॉप्स वी हैड, वी वर डूइंग वर्क, वी वर टॉकिंग अबाउट अदर थिंग्स ऑल्सो, वी वर ईटिंग लंच टुगेदर, सो इट वॉज ब्यूटिफुल। और फिर शरद भाई आए, शरद भाई का रोल भी कोई और एक्टर करने वाला था, फिर क्योंकि थोड़ी शूटिंग शिफ्ट हो रही थी, प्लानिंग में ज़्यादा टाइम लग रहा था, तो शूटिंग भी थोड़ा शिफ्ट करनी पड़ी, इसलिए डेट के प्रॉब्लम आ गए। तो फिर शरद भाई ने इतना अच्छा काम किया है, अनएक्सपेक्टेड काम किया है, एंड हिज रोल इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। तो बहुत मेहनत किया है एक्टर्स ने भी, उनकी डांस रिहर्सल्स भी हुई, उनका एक गाना भी है फिल्म में शरद भाई का, उन्होंने बहुत अच्छा किया है। देखिए निश्चित तौर से किसी भी बड़ी फिल्म में कैरेक्टर को काम करने के लिए ऑडिशन एक फर्स्ट प्रोसेस होती है, तो इस प्रोसेस से मुझे भी गुजरना पड़ा, दो बार मेरे ऑडिशंस हुए, थर्ड टाइम में ऑडिशंस मेरा क्लियर हुआ, फिर फैज़ल भाई से मेरी मुलाकात हुई, उन्होंने देख के काफ़ी खुश हुए। तो ऑडिशन तो मेरा हुआ था, एक लंबी प्रोसेस चली थी ऑडिशन की, और भी लोग थे ऑडिशंस में, लेकिन फिर फैज़ल साहब की तरफ से मुझे ओके किया गया, तो मेरे लिए तो बहुत बड़ी बात थी। वो फिल्म का जो कैरेक्टर था बड़ा एक टिपिकल टाइप का कैरेक्टर था, मतलब दिखने में, मतलब वैसे तो एक बड़ा बिजनेसमैन था, लुकिंग वाइज बड़ा स्मार्ट था, सब कुछ था, हरकतें जो थी उसकी एक बड़े जो क्या कहना चाहिए छिछोरा टाइप का जो एक व्यक्तित्व होता है व्यक्ति का, उस टाइप का वो कैरेक्टर था। मुझे सारा कैरेक्टर डिफाइन किया गया था, पूरी टीम थी, सब ने मुझे बताया, सब चीज़ें समझाई, फैज़ल साहब ने मुझे खुद कैरेक्टर डिफाइन किया, मुझे बताया कि ये कैरेक्टर है, तो मेरे को तो काफ़ी लंबे लंबे समय तक डिफाइन किया गया, उसके बाद फिर कैरेक्टर में आगे कर पाए। बड़ी एक्साइटिंग थी वर्कशॉप होती थी, सारे जितने भी आर्टिस्ट थे, फैज़ल साहब भी साथ में रहते थे, साथ में हम लोग वर्कशॉप करते थे, काफ़ी दिनों तक वर्कशॉप चली, डांस की प्रैक्टिस चलती रही, सारी चीज़ें चली, कैरेक्टर सभी को बताया गया, वहाँ एक अच्छी खासी वर्कशॉप थी और बहुत मज़ा आया वर्कशॉप में काम करके। परफॉर्मेंसेज बहुत अच्छे हैं, मेमोरेबल परफॉर्मेंसेज हैं एक एक एक्टर के, और पूरी मेहनत की बहुत अच्छा मज़ा आया। तो एक्टर्स की तरफ से मैं बहुत संतुष्ट हूँ, बहुत अच्छे एक्टर्स मिले हैं, एंड इट्स गुड टू हैव अ गुड टीम एंड गुड एक्टर्स, काम काफ़ी स्मूथली होता है, आसान हो जाता है, जो मेहनत करते हैं एक्टर्स वो बहुत अच्छा लगता है। मैं भी खुद काफ़ी मेहनत करके मैंने भी जो एक्टिंग की प्रिपरेशन की, तो मैंने भी स्क्रिप्ट पूरी मगअप कर ली थी, और पूरी स्क्रिप्ट बाय हार्ट याद थी मुझे। तो मैं मतलब रोली और मैं तो स्क्रिप्ट ऐसे रख के हम लोग लाइंस बोलते थे कई दिनों तक, जब स्क्रिप्ट याद हो गई रोली को भी और मुझे भी, तो हम लोग ने स्क्रिप्ट रख दी ऐसे और हम लोग पूरे लाइंस बोलते रहते थे, एक दो दो तीन तीन बार दिन में वही पूरी स्क्रिप्ट रट के बोलते रहते थे बाय हार्ट। फिर उसके बाद मूवमेंट्स सेट, जो ब्लॉकिंग बोलते हैं वो थिएटर में होती है ज़्यादा, तो ब्लॉकिंग की गई टेरिस पर जाके प्रॉपर्टीज जमा कर, तो ब्लॉकिंग भी, तो मैंने भी पूरी एज एन एक्टर भी मैं इतना मैंने उसको मंच गया था उसमें,
इतना मैं उसको पी गया था, पूरे रोल को, एक्टर्स को, डायलॉग्स को, हर चीज़ को, मूवमेंट्स को, तो मेरे लिए भी बहुत आसान, आई एंजॉयड डूइंग द परफॉर्मेंस, तो बहुत मज़ा आया। एज एन एक्टर भी मैं अपना पूरा दे पाया। आई थिंक दिस इज माई बेस्ट परफॉर्मेंस, आई थिंक इट्स बेटर देन मेला, इट्स बेटर देन डेंजर। बहुत अच्छा, बहुत मज़ा आया एक्टिंग करके भी। तो आई वॉज वेरी हैप्पी व्हेन द फिल्म, व्हेन आई सॉ द फिल्म, मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि अब मैं एक ऐसे मुकाम पे आ गया हूँ कि पहले मैं जाता था डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स के ऑफिस में, उनसे काम मांगता था, तो कोई काम देता नहीं था। अब मैं ऐसे स्टेज पे आ गया हूँ जहाँ मुझे अपने आप पर भरोसा है, मैं अपनी काबिलियत जानता हूँ, क्योंकि मैं एक ऐसा इंसान हूँ जो मैं अपने आप को भी बहुत स्टडी करता हूँ और इवेल्युएट करता हूँ कि मैं कहाँ सही जा रहा हूँ, कहाँ गलत जा रहा हूँ, एज एन एक्टर, एज अ डायरेक्टर, कॉन्स्टेंटली मैं अपने आप को भी स्टडी करते रहता हूँ। तो आई हैव ग्रोन एज एन एक्टर लॉट फ्रॉम माई फर्स्ट फिल्म, फ्रॉम मेला ऑल्सो आई हैव ग्रोन अ लॉट। तो वो पूरा, और अब मुझे किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है काम मांगने के, काम दो और मैं ये जानता हूँ, मैं ये कर सकता हूँ। अब मैं खुद अपने भरोसे पर, अपनी काबिलियत पर भरोसा करके मैं आगे बढ़ सकता हूँ। सो उसकी भी एक खुशी है कि मैं फिर मैंने अभी कि मैं खुद अपना काम अपने खुद दिखाऊँ ऑडियंस को और खुद बनाऊँ पिक्चरें। मेरी और फैजल भाई की मुलाकात एक शॉर्ट फिल्म के सिलसिले में हुई थी, एंड वी वर सपोज टू वर्क ऑन अ शॉर्ट फिल्म बट इट डिडंट वर्क आउट, वो हम लोग शॉर्ट फिल्म कर नहीं पाए। बहरहाल उसके 6 महीने बाद फैजल भाई ने मुझे कॉल किया एंड ही रिमेंबर्ड मी डेट आई वॉज अ DOP, आई हैड अप्रोच हिम फॉर अ फिल्म विच माई फ्रेंड वॉज सपोज टू डायरेक्टेड। सो ही कॉल मी अप एंड आई मेट हिम एंड दैट्स हाउ द फैक्ट्री वॉज बीन डिस्कस विद मी एंड आई वॉज लकी टू बी पार्ट ऑफ इट एंड दैट्स हाउ माई जर्नी वॉज स्टार्टेड। मोहसिन खान पठान जो है वो कैमरा वर्क उन्होंने किया है, बहुत ही अच्छा कैमरा वर्क किया है उन्होंने भी, लोकेशंस को एक्सप्लॉइट अच्छी तरह किया है, रोमांटिक गाने बहुत अच्छी तरह शूट किए हैं, थ्रिलिंग मोमेंट्स अच्छी तरह शूट किए हैं और फास्ट भी है उनका काम। टाइम वॉज अ वेरी ग्रेट इम्पॉर्टेंस इन दिस फिल्म फैक्ट्री।